सर्दी तेज़ पड़ रही है और जब सर्दी तेज़ पड़ती है तो एक आम समस्या होती है, खांसी चलती है लोगों को, कि सूखी खांसी भी चलती है और गीली खांसी भी चलती है। खांसी चलती क्यों है? रात के समय उठा के एक केला खा लिया या अमरूद खा लिया और सो गए, तो बस ये बहाना जो है आपकी खांसी का कारण बनता है। और ध्यान रखिए, जब खांसी चलती है तो लोग अपने देसी नुस्खे बहुत अपनाते हैं, कोई अदरक चबाता है, कोई काली मिर्च दबाता है। इससे अगर आपको सूखी खांसी चल रही है तो वो और ज़्यादा इरिटेट करती है और बढ़ती है। तो जब आपको सूखी खांसी चले तो गरारे करिए और गीली खांसी चले तो भपारे लीजिए।